सबसे पहले हम गरम तेल में अदरक और मिर्ची डाल के उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें कटी हुई प्याज को डालेंगे और उसको अच्छी तरह से भूनेंगे। अब हम इसमें एक कटोरी कटी हुई बारीक गाजर डालेंगे, उसको भी अच्छे से फ्राई करेंगे। अब हम इसमें कटे हुए बारीक पत्ता गोभी डालेंगे और उसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मैगी मसाला डालेंगे एक पैकेट, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको हरा धनिया डाल के इसको अच्छे से गार्निश कर देंगे और ये हमारा मसाला रेडी है। अब हम आटे की प्रिपरेशन के लिए मैदा ले लेंगे, उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे। उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक सॉफ्ट डो लगाएंगे। अच्छे से नीड करेंगे डो को और एक बहुत सॉफ्ट सा डो लगा देंगे। देख सकते हैं आप, सॉफ्ट डो लगाना है। उसके बाद उसको ढक दें सूखे कपड़े से। आटे को दोबारा मिक्स करने के बाद हम उसमें से एक टुकड़ा आटे का काट लेंगे। उसके बाद उसमें मैदा डस्ट करके उसको अच्छे से लंबा बेल लेंगे। उसके बाद हमें कटोरी की मदद से गोल गोल सर्कल्स काट लेंगे। सर्कल्स कट चुके हैं, अब उसको एक्सेस जो आटा है उसको निकाल लेंगे। इसको दोबारा यूज़ करेंगे। अभी देख सकते हैं आप, सर्कल कट गए अच्छे से। अब हम मोमो मेकर में एक मोमो बना के दिखाते हैं आपको। ये मोमो मेकर है, इसमें पहले आटा रख के उसमें फिलिंग करके उसको पैक कर देना है और एक्स्ट्रा आटा जो है उसको निकाल लेंगे। और ये हमारा मोमोज ऑलमोस्ट रेडी है। देख सकते हैं कितना बढ़िया शेप आया है। अब हम एक हाथ से बना के दिखाते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया शेप आ गया हाथ से। अब हम पानी को स्टीम करने चढ़ाएंगे और जैसे ही स्टीम हो जाएगा उसमें ऑयल अप्लाई करेंगे, सारे मोमोज को प्लेस कर देंगे इसमें स्टीमर में। हम इसको कवर कर देंगे, कुछ देर पकाएंगे 10-15 मिनट, उसके बाद ये रेडी है। यहाँ पर हमने उबली हुई मिर्ची, लहसुन और टमाटर ले लिया है, इसको हम पीसेंगे मिक्सर जार में। हम इसको पीसेंगे, अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे कि अच्छे से मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और उसको और मिक्स करेंगे। ये रेडी है, अब इसको सर्व करते हैं, पाइपिंग हॉट सर्व करते हैं। ये रेडी है हमारे मोमोज।